बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए अनम होम रेमेडी चैनल को और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा दीजिए। इससे आपको हमारी हर नई अपलोड होने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहेगा। तो मोहतरम ख़वातीनो हज़रात, जैसे कि आप जानते हैं सर्दियों का सीज़न चल रहा है और ऑलमोस्ट एंड होने पर है। तो इसमें बहुत ज़्यादा लोगों को खांसी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। सर्दियों में ख़ासकर ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है और बहुत ज़्यादा लोगों को तो बहुत पुरानी खांसी होती है। कुछ लोगों को तो गर्मियों में भी खांसी आती रहती है। तो आज आपको बहुत आसान एक चीज़ का इस्तेमाल करते हुए 2 तरीके बताऊंगी, जिसके लिए आपको खांसी के सिरप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि इसी चीज़ से आप खांसी का सिरप बना सकेंगे और अपनी पुरानी से पुरानी खांसी से भी छुटकारा पा सकेंगे। बहुत सारे लोगों को खांसी की वजह से रात को नींद की प्रॉब्लम होती है, वो सो नहीं पाते। तो ये बहुत बड़ी और बहुत ही परेशान कुन प्रॉब्लम है। इसके लिए नुस्खा समात फरमाइए, जिसके लिए आपने एक छोटी सी चीज़ अपने मुंह में रखनी है और इससे आपकी खांसी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। एक ही रात में आप इसको आजमा कर देख सकते हैं। तो आइए जान लेते हैं वो क्या चीज़ है। तो इस होममेड कफ सिरप को बनाने के लिए, इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको जो चीज़ चाहिए वो है 1 कप पानी। आपने एक पैन में 1 कप पानी लेकर उसे चूल्हे पर चढ़ा देना है और उसको खोलने के लिए रख दें। जब पानी गर्म होने लगे उसमें आप 3 से 4 दाने लौंग क्लोव्स के ऐड करें और उसको आप अच्छी तरह से खुलने दें। जब वो पानी खुलने लगे तो आपने उसकी आंच हल्की कर देनी है और 5-6 मिनट के लिए उसे हल्की आंच पर पकाते रहना है। हल्की आंच पर उसे उबालना है ताकि जो क्लोव्स का सारा असर है वो उस पानी में आ जाए। तो आपको मैं बताती चलूँ, लौंग की वजह से, क्लोव्स की वजह से पानी की रंगत बहुत ज़्यादा चेंज तो नहीं होगी, क्योंकि ये पानी के कलर को ज़्यादा चेंज नहीं करता, इसका इतना कलर नहीं होता और आपको हल्का सा पानी की रंगत में फ़र्क महसूस होगा। जब ये अच्छे से पक जाए तो आप चूल्हे को बंद कर दीजिएगा, लेकिन आपने इसको छानना नहीं है, आपने इसको कुछ नहीं करना, इसको एज इट इज़ आपने लौंग समेत पानी को पड़ा रहने देना है। जब पानी नीम गर्म रह जाएगा तब आपने इसको छान कर पीना है। तब तक आपका पानी 1 कप से आधा कप रह चुका होगा। आपने उस आधा कप पानी को पीना है। आप इस पानी को, इस कफ सिरप को जो होममेड है, जो घर में बनाया गया है, इसको दिन में 2 से 3 बार, और अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है तो 4 बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इसको छानने के बाद आपने इसको पीने से पहले एक और चीज़ ऐड करनी है और वो है हनी, शहद। 1 चाय का चम्मच आप इसमें खालिस शहद ऐड करें और उसको अच्छी तरह से हिलाकर आप पी लीजिएगा। बच्चे, बड़े, बूढ़े, जवान सभी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपका कफ सिरप आपको बहुत जल्दी रिलीफ देगा, आपकी खांसी को, कफ को ठीक कर देगा। इसके अलावा वो लोग जिन्हें रात को खांसी सोने नहीं देती, रात को खांसी कर करके सारी नींद खराब हो जाती है, उनके लिए एक बेहतरीन चीज़ ये है कि आपने करना क्या है, 1 से 2 लौंग्स, आपने 2 क्लोव्स लेकर उसे ज़ुबान के नीचे दांतों में बल्कि रख लीजिएगा और उसको एक बार क्रश कर लीजिएगा, लेकिन उसको चिबाकर खाना नहीं है, चिबाना नहीं है, आपने इसको दांतों में दबाए रखना है। आप देखोगे इसका पानी आहिस्ता आहिस्ता आपके गले में उतरना शुरू हो जाएगा। ठीक है, जैसे जैसे इसका पानी कतरा कतरा आपके गले में जाएगा आपकी खांसी रुक जाएगी, आपको खांसी से आराम आएगा, आप सुकून से सो पाएंगे। आप सारी रात तक भी इसे अपने मुंह में रख सकते हैं, लेकिन सोते हुए आपको पता नहीं चलेगा कि वो कहाँ गया। तो इसलिए आप कुछ देर इसको लाजमी मुंह में रखें जब तक आप जाग रहे हैं, और आप देखिएगा कि एक ही बार के इस्तेमाल से आपको महसूस होगा कि आपकी खांसी रुक जाएगी। इस तरह आपको खांसी से सुकून मिलेगा, आप सुकून की नींद सो पाएंगे। ये थी वो छोटी सी चीज़ जो आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। मैं उम्मीद करती हूँ आपको हमारी ये छोटी सी टिप्स पसंद आई होंगी और यकीनन ये आपको बहुत फ़ायदा भी देंगी। आपको फ़ायदा हो और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा, हमें दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।